thing is that how they are creating the name of India by a different name is also very interesting. Now, India has been renamed as Bharat, or India, that is Bharat, is already present, but it is being propagated and explained by the present government. So there should be a search of truth, how it should be given and how it should be working. So in today's session we will discuss the various facts that how India has been emerging after getting independence, what were the challenges during the period of independence, how the naming of our country was seen. So Indian Express, in a marvelous chapter, has covered this news, that is a short history from independence to nowadays. There is speculation of an official change in the name of the country, and Bharat, even though Article 1 of the Constitution uses two names, India, that is Bharat, shall be Union of States. So how this Union of States create a challenge to certain departments, as you see Kejriwal is quoting over here, that why Bharat is the name of another ancient nation, but India is the name of present nation. Okay, so let us discuss everything in the present class. Now, other news which makes the headline is India is now Bharat, and Malviya mission has been launched by the Education Department to revamp the UGC norms for teachers training. Then Thorax Indicus was in news. Apart from it, the Tiger project, that is very important for the coming examination. How tigers are being working? What is the project Tiger? What is the importance of Tigers for India? To preserve and protect the wildlife. Oh, that is seen over here. So let us discuss some important topics around this. Internet is very slow, I guess. So this class is important for all of the people who are working at different sectors, and this class is also important for the office going people who want to work, who want to get success, who want to do preparation for the competitive examinations, so they can join our module. In different cases, they can have access to the online courses also. Okay, so it is very slow going. Streaming is going on, so let us continue the class. So we have six main news today, that is India is now Bharat, Malviya mission, Thorax Indicus, Project Tiger, hydrogen and G20, and the Griha rating for the newly constructed building by the Energy Resource Institute, TERI,
एंड देयर इज ग्रामोद्योग विकास योजना, दैट इज खादी ग्रामोद्योग योजना. सो लेट अस सी इन द डिटेल ऑफ सच न्यूज़. सो द फर्स्ट न्यूज़ कम्स एज द आदित्य इंडिया दैट इज नेम्ड एज भारत. सो भारत इज द एंशियंट नेम ऑफ द इंडिया दैट वॉज अ ट्रेडिशनल नेम कमिंग आउट ऑफ द हिस्टोरिकल फैक्ट दैट वी आर द एंसिडेंट्स ऑफ किंग भरत. नाउ द न्यू नेम इंडिया वॉज सजेस्टेड एज इंडिया गॉट इट्स इंडिपेंडेंस ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ इंडिपेंडेंस. द विजनरी थिंकर्स ऑफ इंडिया वल्लभ भाई पटेल एंड जवाहरलाल नेहरू सजेस्टेड दिस नेम बिकॉज ऑफ आवर टेरिटोरियल एंड सिटी इंसिडेंट्स. दैट मीन्स द कंस्टिट्यूशन वॉज ऑल्सो टू बी मेड अंडर शेड्यूल फर्स्ट इट वॉज गिवेन इंडिया दैट इज भारत. सो इंडिया दैट इज भारत शैल बी यूनियन ऑफ स्टेट्स. इंडिया एंड भारत आर द नेम्स ऑर्गनाइज्ड बाय द कंस्टिट्यूशन. हाउएवर रिपब्लिक ऑफ इंडिया एंड भारत गणराज्य आर द ऑफिशियल नेम्स ऑफ इंडिया. इंडिया इज अ यूनियन नॉट अ फेडरेशन अकॉर्डिंग टू द कंस्टिट्यूशन. सो इंडिया इज नॉट अ फेडरल बट अ यूनियन ऑफ स्टेट. इट इज ऑल्सो फेडरल, इट हैज फेडरलिस्टिक फीचर्स बट इट इज amalgamation of all the states without any conditioning to the Indian territory. Therefore, India exists in a particular version. Now, what does it mean? It says that through the constitutional provision, India adopted its name India, and India has described indestructible union of the destructible states by Dr. Bhimrao Ambedkar ji. Dr. Saab said that the territory includes states and the union territories as mentioned in the first schedule. ये कैसे states और union territory को mention कर रहा है जो कि first schedule में रखे गए हैं. Therefore, it is named as the union of states. Now, going ahead, we see that India Post and ship rocket partners together. So that was news covered under it, that Indian postal department has been partnering with the ship rocket partner. So ship rocket partner is a private entity based in USA. So they are making a significant change in the postal services through e-commerce, postal billing and export import promotion. So therefore, डाक घर निर्यात केंद्र आर ऑल्सो बिंग मेड. मतलब कि जो भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी भारत में चीज़ें बना रही हैं वो अपने प्रोडक्ट को किसी भी फॉरेन नेशंस में भारत के पोस्टल सिस्टम के द्वारा भेज सकती हैं. Therefore, the postal system of India will be helping this agency to go beyond the system. So श्री शाहिल गोयल सी ओ ऑफ सिप रॉकेट हैज़ बीन मेड एन एग्रीमेंट विद द डाकघर निर्यात केंद्र अक्रॉस द कंट्री. पूरे भारत भर में डाकघर निर्यात केंद्र बनाए गए हैं जिससे आप अपने मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स को सीधे तौर पे एक्सपोर्ट कर सकते हैं. ठीक है, नाउ दिस आर द थिंग्स दैट आर प्रेजेंट इन द न्यूज. इट इज नॉट गेटिंग स्टार्टेड. गर्मी, सो मच हीट इज ओवर हियर.
कोशिश कर रहा हूँ कि हो जाए, नहीं तो फिर हम सीधे लाइव स्ट्रीम करेंगे यहीं से। सो लेट अस सी द डिटेल्स, इफ इट इज नॉट गोइंग देन वी शुड चेक इट वंस अगेन। Now, so the important news which makes the headline is India is now Bharat. Now India has been renamed as Bharat, or the Bharat was the existing name or India was superseding its name. So Bharat ki jab sthapna hui, when India was formed as a constitutional body, then we saw there were many changes in the name of the state. There were many विजन्स दैट भारत नाम होना चाहिए या इंडिया होना चाहिए, हाउ शुड वी कीप आवर नेम। तो ब्रिटिश से डरे हुए डर रहे थे लोग, है ना। ब्रिटिशर्स वेयर हैविंग एक्टिव गवर्नेंस, सो पीपल वेयर थिंकिंग दैट वेदर इट विल वर्क और नॉट, देयर फोर दे स्टार्टेड देयर ओन विजन ऑफ द पॉलिटिकल इंडेमनिटी। भारत की जो पॉलिटिकल एरिना थी, जिसमें कि बाबा राव अंबेडकर जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जे बी कृपलानी, है ना, इन्होंने एक कमेटी में सजेस्ट किया दैट द इंडिया शुड बी नेम्ड एज द भारत एंड मालवीय मिशन इज शुड बी आल्सो गिवन। सो देयर इज आल्सो न्यूज़ ऑफ थोरोसोरस इंडाइकस प्रेजेंट इन द न्यूज़। देयर इज़ प्रोजेक्ट टाइगर, there is green hydrogen G20 mission also in the news, Griha rating is there, Gramodaya Vikas Yojana is there. Now as you see in the newspaper, kal se ye news viral ho rahi hai ki ab G20 ki meeting ke liye maniya president mahodaya Draupadi Murmu ji ne jo meeting ka card bheja hai, usme sare nations ko ab president of Bharat likh ke bheja gaya hai. So the name has been changed from India to Bharat. ठीक है, now what is Bharat, where it comes from, भारत देश का नाम भारत कहाँ से पड़ा। तो हम देखते हैं कि जैसे संविधान में कई सारे आर्टिकल्स हैं, सो आर्टिकल 1 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड नेम एंड द टेरिटरी ऑफ द यूनियन। भारत के देश का नाम दैट इज इंडिया, दैट इज भारत, इज गिवेन इन द आर्टिकल 1। भारत के संविधान का अनुच्छेद 1 कहता है इंडिया दैट इज भारत शैल बी यूनियन ऑफ स्टेट्स कंप्राइजिंग ऑफ स्टेट्स, दैट मीन्स प्रोविंसेस। जो आज़ादी के समय पे राजवाड़े हुआ करते थे उनको प्रोविंस बना दिया गया। देन यूनियन टेरिटरीज एंड अदर सच टेरिटरीज एडेड बाई कॉन्स्टिट्यूशन, टेरिटरीज फॉल्स अंडर द बाउंड्री ऑफ इट। तो उसमें भारत को नाम दिया गया। फर्दर एडिंग टू विच शेड्यूल 1 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो कोट्स दैट इंडिया इज भारत, दैट मीन्स इट इज रिकॉग्नाइज बाय द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन एंड भारत गणराज्य इज द ऑफिशियल नेम ऑफ इंडिया। भारत का नाम क्या पड़ा, भारत गणराज्य, राज्यों का समूह को हम कहते हैं गणराज्य। सो इंडिया इज यूनियन नॉट अ फेडरेशन अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन। द वर्ल्ड फेडरेशन इज नॉट मेंशनड इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। भारत के संविधान में फेडरेशन कहीं नहीं है। स्टेट्स ऑफ इंडिया डोंट हैव द राइट टू सेसीड, जो राज्य हैं उनको अधिकार नहीं है सेसीड होने का। इंडिया इज डिस्क्राइब्ड एज इनडिस्ट्रक्टिबल यूनियन ऑफ डिस्ट्रक्टिबल स्टेट्स बाय डॉक्टर अम्बेडकर। टेरिटरी इंक्लूड स्टेट्स यूनियन टेरिटरीज एज मेंशनड इन द फर्स्ट शेड्यूल। पहले शेड्यूल में जैसे डाला गया है कि टेरिटरी इंक्लूड्स स्टेट्स एंड द यूनियन टेरिटरीज, जैसा कि मेंशन किया गया है। अदर सच टेरिटरीज एज ऑल्सो इट इज़ रिक्वायर्ड। नाउ इंडिया पोस्ट एंड शिप रॉकेट पार्टनर, अगली न्यूज़ आ रही है कि इंडियन पोस्ट जो है भारत का डाकघर पार्टनरशिप किया है शिप रॉकेट पार्टनर्स के साथ फॉर प्रमोटिंग एक्सपोर्ट इन द बिजनेस मार्केट। एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए
शिप रॉकेट के साथ इंडियन पोस्ट ने पार्टनरशिप की है. नाउ इंडियन पोस्ट एंड शिप रॉकेट पार्टनर्स टू स्ट्रेंथन ई कॉमर्स एक्सपोर्ट सिस्टम. डिपार्टमेंट ऑफ पोर्ट अ पार्ट ऑफ इट्स ऑन गोइंग इनिशिएटिव टू क्रिएट इको सिस्टम ऑफ ई कॉमर्स इन द कंपनी. यानी कि ऑनलाइन ट्रांजेक्शन्स को, ऑनलाइन व्यापार को, है ना, इंटरनेट के माध्यम से बढ़ावा देने के लिए जो क्रियाएं की गई हैं वो ई कॉमर्स में यूज़ हुई हैं. द कोलेबोरेशन एम्स टू इन्हेंस ई कॉमर्स एक्सपोर्ट बाई लेवरेजिंग इंडिया पोस्ट एक्सटेंसिव प्रेजेंस ऑफ रिलेबल शिपिंग सॉल्यूशंस. न्यू दिल्ली इज द प्रेजेंस ऑफ श्री आलोक शर्मा, डायरेक्टर ऑफ जनरल ऑफ पोस्टल सर्विसेज, चीफ पोस्ट मास्टर जनरल, मिस मंजू कुमार एंड श्री साहिल गोयल, सीईओ ऑफ शिप रॉकेट मार्केटिंग. इन्होंने क्या किया, इंट्रोडक्शन ऑफ पोस्टल बिल ऑफ एक्सपोर्ट. यहाँ पे क्या इंट्रोड्यूस हो रहा है, फॉर इंटरनेशनल ट्रैकिंग पैकेज सर्विसेज पोस्टल बिल ऑफ एक्सपोर्ट लॉन्च किया गया है. इसमें कि अब क्या होगा, इंटरनेशनल मार्केट में जो भी चीज़ें जाएंगी इंडिया की तरफ से, सपोज़ कि आपने कुछ मैन्युफैक्चर किया पिकल, पिकल को आप चाहते हैं कि ये अचार यूएसए में बिक जाए और साथ ही साथ यूरोप में भी बिक जाए, तो आप इसको सीधे अपने पोस्ट ऑफिस के माध्यम से रजिस्टर करके, एक रजिस्टर वेबसाइट बनाएंगे, उस पर रजिस्टर करके पोस्टल कर सकते हैं किसी भी कंपनी को. तो इसमें डाकघरों में क्या रहेंगे, ये डाकघर निर्यात केंद्र बनाए जाएंगे, उस पर जा करके आप अपने कोई भी उत्पाद हैं, अपने घर से बनाया हुआ कोई सामान है, कोई चीज़ जिसे आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, तो उसे आप रजिस्टर करेंगे और ऑनलाइन ये इलेक्ट्रॉनिक पोस्टल बिल ऑफ एक्सपोर्ट के नाम से रजिस्टर होगा और डाकघर निर्यात केंद्र पोर्टल पे, और एसएमई सीलर वहाँ से जुड़ेंगे और रिमोटेस्ट पार्ट ऑफ कंट्री, आर्टिस्टियन, क्राफ्टमैन, ये सारे अपने प्रोडक्ट्स को दूसरे देशों में निर्यात कर पाएंगे. नाउ मालवीय मिशन. मालवीय मिशन क्यों न्यूज़ में है दोस्तों, महामना मदन मोहन मालवीय जी के नाम से एक मालवीय मिशन शुरू किया गया यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा. दैट इज़ अ टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम बाय यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, कैपेसिटी बिल्डिंग ऑफ 15 लाख टीचर्स, हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस टू बी इंश्योर्ड अक्रॉस 111 मालवीय सेंटर स्कूल. 111 मालवीय सेंटर स्कूल के द्वारा ये भेजे जाएंगे कहाँ पे, जहाँ पे मदन मोहन मालवीय का स्थापना केंद्र है वहाँ पे ये चीज़ें भेज दी जाएंगी. तो ये प्रधानमंत्री एक प्रधानमंत्री जी के एक विजनरी मूव के थ्रू जो टीचर्स को ट्रेनिंग दिया जाने का कार्य किया गया है, उसके अंतर्गत ये मूव लाया गया है कि हम जो प्रोडक्ट्स हैं, जो चीज़ें हैं, उनको हम कहाँ डालेंगे. मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा प्रमोट करवाएंगे और उसको एक मिशन के अंतर्गत रखेंगे जिसमें कि स्किल डेवलपमेंट, उद्यमिता विकास, टीचरों की ट्रेनिंग, शिक्षकों की अवधि, पढ़ाने का तरीका, बच्चों के साथ इंटरेक्शन, एजुकेशनल सर्विसेज के लिए कौशल प्रशिक्षण दिल्ली में कराया जाएगा. सो दैट इज़ अ काइंड ऑफ टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम एमिंग टू प्रोवाइड टेलर ट्रेनिंग सिस्टम. ठीक है, यहाँ से आपको क्या मिलेगा, टीचर ट्रेनिंग सिस्टम मिलेगा. आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं मालवीय मिशन में 8 मुख्य रूप से थीम्स रखी गई हैं. दीज थीम्स इंक्लूड हॉलिस्टिक एंड मल्टीडिसिप्लिनरी एजुकेशन. यानी कि हॉलिस्टिक तरीके से मल्टीडिसिप्लिनरी एजुकेशन होगा, कई सारे स्ट्रीम्स में शिक्षाएं दी जाएंगी, इंडियन नॉलेज सिस्टम की ट्रेनिंग होगी, देन एकेडमिक लीडरशिप एंड गवर्नेंस ट्रेनिंग, गवर्नेंस एंड मैनेजमेंट, हायर एजुकेशनल एंड सोसाइटी रिसर्च एंड डेवलपमेंट, स्किल डेवलपमेंट, स्टूडेंट डाइवर्सिटी, इंक्लूसिव एजुकेशन, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी इत्यादि की ट्रेनिंग दी जाएगी. तो ये महत्वपूर्ण मिशन है शिक्षकों के लिए. अगले मिशन की ओर बढ़ते हैं. द न्यूज़ दैट केम्स इन टू हेडलाइन इज G20. G20 की फाइनेंशियल कमेटी की मीटिंग चल रही है जिसके लिए प्रेसिडेंट मुर्मू ने न्योता दिया, सभी लोगों को आमंत्रित किया अंडर द नेम ऑफ भारत. फ्रॉम
फ्रॉम प्रेसिडेंट ऑफ भारत, इसलिए वो न्यूज़ बन गई। अब G20 में ग्रीन हाइड्रोजन पायलट इंडिया मिशन चल रही है। व्हाट इज दिस मिशन? हरित ऊर्जा की तरफ सतत रूप से बढ़ते हुए भारत ने कुछ लक्ष्य तय किए हैं मित्रों, जिसमें कि हरित ऊर्जा को बढ़ावा देना, हरित चीज़ों के लिए काम करना और ग्रीन हाइड्रोजन पायलट मिशन इंडिया कॉन्फ्रेंस उसके लिए की गई है। सो द ग्रीन हाइड्रोजन मिशन, हरित हाइड्रोजन मिशन, राउंड द क्लॉक रिन्यूएबल एनर्जी फ्रॉम यूनियन मिनिस्टर फॉर रिन्यूएबल एनर्जी पावर आर के सिंह, दैट हैज़ प्रोवाइडेड RD रोड मैप फॉर नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन टू बी रिलीज्ड शॉर्टली इन अ रन अप टू 18th G20 समिट। ए लॉन्ग कॉन्फ्रेंस ऑन ग्रीन हाइड्रोजन पायलट्स इन इंडिया वॉज हेल्ड इन न्यू दिल्ली ऑन 5th September 2023। द कॉन्फ्रेंस शोकेस वेरियस ग्रीन हाइड्रोजन पायलट्स बींग इम्प्लीमेंटेड बाई बोथ पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर कंपनीज इन इंडिया, द NTPC लिमिटेड एंड द ग्रीन हाइड्रोजन टेक्नोलॉजी मिशन। नाउ भारत की G20 प्रेसिडेंसी में क्या क्या चीज़ें हो रही हैं? G20 प्रेसिडेंसी में भारत एक नए आयाम को जोड़ रहा है, जिसमें कि नरेंद्र मोदी जी ने एक नए लोगो को, G20 का जो लोगो है उसका उद्घाटन किया। ही हैज़ प्रोवाइडेड द प्रेसिडेंसी ऑफ इंडियाज़ G20 मिशन। सो G20 लोगो इज़ भारत रिटेन इन देवनागरी स्क्रिप्ट। तो G20 में वसुधैव कुटुंबकम का नारा दिया गया है। दैट मीन्स वन अर्थ वन फैमिली एंड वन फ्यूचर, एक पृथ्वी एक परिवार और एक भविष्य, जिसमें ये महाउपनिषद के श्लोक लिए गए हैं, जिसकी थीम बताई गई है कि ह्यूमन एनिमल प्लांट एंड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ये सारी चीज़ें दे आर इंटरकनेक्टेड ऑन द प्लैनेट अर्थ इन द वाइडर यूनिवर्स। द थीम ऑल्सो स्पॉटलाइट्स लाइफ लाइफ स्टाइल फॉर इन्वायरमेंट विथ इट्स एसोसिएटेड इन्वायरमेंटली सस्टेनेबल रिस्पॉन्सिबल चॉइसिस, बोथ द लेवल ऑफ इंडिविजुअल लाइफ स्टाइल एज वेल एज नेशनल डेवलपमेंट मेजर्स लीडिंग टू ग्लोबली ट्रांसफॉर्मेटिव एक्शंस रिजल्टिंग इन अ क्लीनर ग्रीनर ब्लूअर फ्यूचर। दैट मीन्स टू प्रिजर्व द इन्वायरमेंट, टू कंजर्व द इन्वायरमेंट वी आर हैविंग दिस मिशन। द वेबसाइट ऑफ इंडियाज G20 प्रेसिडेंसी www.g20.in वॉज ऑल्सो लॉन्च्ड इन दिस मीटिंग। सो इस मीटिंग में G20 की वेबसाइट भी भारत के द्वारा लॉन्च की गई है, एंड द वेबसाइट विल सिमलेसली माइग्रेट टू द G20 प्रेसिडेंसी वेबसाइट g20.org ऑन 1st December 2022, द डे इंडिया टेक्स ओवर द G20 प्रेसिडेंसी। ठीक है, G20 की प्रेसिडेंसी मिलने के बाद भारत ने इस एक ऐप में जारी किया G20 इंडिया ऐप, एंड देयर इज़ ग्रुप ऑफ 20 मेंबर्स प्रीमियर फ्रॉम द इकोनॉमिक कॉपरेशन। इंसेप्शन वाज फाउंडेड इन 1999 आफ्टर एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस। सो सेंट्रल बैंक्स और मिनिस्टर्स की मीटिंग होती है। फोकस एरियाज क्या हैं G20 के? G20 फोकस ऑन द सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ट्रेड, क्लाइमेट चेंज, हेल्थ, एग्रीकल्चर, एनर्जी, ऊर्जा, पर्यावरण, पर्यावरण परिवर्तन, करप्शन को मिटाने के प्रयास, इत्यादि चीज़ों पे G20 का फोकस रहता है। सो इट वॉज अपग्रेडेड द लेवल ऑफ हेड्स ऑफ स्टेट गवर्नमेंट वेक ऑफ द ग्लोबल इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल क्राइसिस 2007, एंड इन 2009 इट वॉज डिजाइन एज द प्रीमियर फोरम फॉर द इंटरनेशनल इकोनॉमिक कोऑपरेशन, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक और वाणिज्यिक संगठनों को एक साथ लाने के लिए G20 बनाया गया। देयर आर मोर देन 20 मेंबर्स इन G20, एंड G20 85% से अधिक की GDP को हैंडल करता है, एंड ओवर 75% ऑफ द ग्लोबल ट्रेड इज ऑल्सो प्रेजेंट, अबाउट 2/3 ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन आर बीइंग एडेड। तो ये सारे कंट्रीज यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, दीज आर द मेम्बर्स ऑफ G20। तो इस चार्ट को आप याद रखेंगे, इस माइंड मैप को सेव करेंगे और इसे रीड, रिवाइज, रिपीट करेंगे। नाउ इंडिया हैज़ टू सीज द मोमेंट टू डू समथिंग अबाउट इट एनर्जी एंड इम्पोर्ट बिल्स। भारत को अपने ऊर्जा और इम्पोर्ट बिल्स को करेक्ट करने के लिए क्या करना है?
Inaugural address, Union Ministry of Power and New and Renewable Energy, R.K. Singh said, we have to take measures to reduce our huge energy import bills, that which India has to seize. मतलब इंडिया को अपने रिन्यूएबल एनर्जी को 7% से 8% तक बढ़ाना है, जिससे कि 21% तक की जो डिमांड है वो पूरी की जा सके. इन अगस्त 2023 एज कंपेयर टू अगस्त 2022, ऑन द डेली बेसिस आवर पावर डिमांड इज अबाउट 40 गीगावाट टू 50 गीगावाट मोर देन द करस्पॉन्डिंग डे ईयर. नाउ वर्ल्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट समिट की बात हो रही है, जिसमें कि टेरी ने एक मुख्य भाग प्ले किया है. सो देयर इज अ पिवोटल रोल ऑफ ग्रीन एनर्जी. हरित ऊर्जा के क्षेत्र में भारत लगातार विकास कर रहा है, जिसमें कि देयर इज ग्रीन हाइड्रोजन विच हैज़ बीन एडेड इंस्पायर्ड बाय द क्वेस्ट फॉर सेल्फ रिलायंस एंड कंसर्न फॉर एनवायरमेंट. आत्मनिर्भर होना ऊर्जा के क्षेत्र में भारत के द्वारा एक मिशन मोड में तैयार किया जा रहा है, साथ ही साथ दूसरे रूप पे पर्यावरण का भी संरक्षण. उसके लिए भी सतत प्रयास किया जा रहा है. सो यूनियन मिनिस्टर्स सेड दैट इंडिया हैज पोटेंशियल फॉर बी वन ऑफ द बिगेस्ट मैन्युफैक्चरर्स एंड ऑफ द ग्रीन हाइड्रोजन इन द वर्ल्ड. सो वी हैव ह्यूज इकोसिस्टम फॉर रिन्यूएबल एनर्जी. Our pace of capacity addition in renewable energy is one of the fastest in the world. पृथ्वी पे सबसे तेज तरह सिस्टम है भारत का, जो कि रिन्यूएबल एनर्जी क्षेत्र में कार्य कर रहा है. Our cost of making renewable energy and our cost of producing green hydrogen will be one of the lowest in the world. And Sri Singh says that India will emerge as a huge exporter and the world will come to follow our approach on the green hydrogen. Now, अगले न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं. KVIC खादी ग्रामोद्योग विकास योजना और सेंट्रल सेक्टर स्कीम जो कि 2020 में लॉन्च हुई है. अब ये न्यूज़ में क्यों आ गई? बिकॉज इट एम्स टू प्रमोट एंड डेवलप विलेज इंडस्ट्रीज थ्रू कॉमन फैसिलिटीज, टेक्नोलॉजी मॉडर्नाइजेशन, ट्रेनिंग एंड एग्रो बेस्ड फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज. सो देयर इज एग्रो बेस्ड फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री. अब खादी ग्रामोद्योग विकास में क्या क्या चीज़ों को जोड़ा गया है, क्या चीज़ें शामिल हैं? तो इसमें 6 मुख्य रूप से उद्योग शामिल हैं. पहला, एग्रो बेस्ड फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री, यानी कि कृषि आधारित जो फूड की प्रोसेसिंग इंडस्ट्री है वो शामिल हैं. मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री, खनिजों पर आधारित उद्योग. वेलनेस एंड कॉस्मेटिक इंडस्ट्री, वेलनेस, फिटनेस और वेलनेस के लिए जो काम कर रही हैं उद्योग वो शामिल हैं. एंड देयर इज हैंडमेड पेपर, लेदर, प्लास्टिक इंडस्ट्री भी शामिल है. रूरल इंजीनियरिंग एंड न्यू टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री भी शामिल है. एंड देयर इज सर्विस इंडस्ट्री, सर्विस के भी उद्योग उसमें शामिल हैं. तो उसमें कंपोनेंट क्या क्या हैं? R&D एंड प्रोडक्ट इनोवेशन, कैपेसिटी बिल्डिंग शामिल है और मार्केटिंग एंड पब्लिसिटी शामिल है. इसका महत्व क्या है? ग्रामोद्योग विकास योजना इज इक्विप्ड आर्टिजन्स विथ एसेंशियल टूल्स एंड मशीनरी, सिग्निफिकेंटली इंक्रीजिंग देयर इनकम लेवल्स. यानी कि जो आर्टिजन्स हैं, जो कलाकार, जो बुनकर, जो भी कर्मी हैं जो अपनी चीज़ों को बना रहे हैं और ग्रामोद्योग के माध्यम से ला रहे हैं, वो अपनी चीज़ों को शामिल करा सकते हैं और सरकार उन्हें उसके लिए निश्चित फंड देगी थ्रू माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम इंटरप्राइजेस फंडिंग एंड मुद्रा स्कीम. मुद्रा को भी हमने पहले पढ़ा था. तो सरकार उसके लिए लोगों को लोन प्रोवाइड करती है और उसको होलिस्टिक रूप से डेवलपमेंट के लिए मेजर्स प्रोवाइड करती है. सो इट इज़ अ स्टैट्यूटरी बॉडी एस्टैब्लिश्ड अंडर द खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज कमीशन एक्ट ऑफ 1956. इट इज़ रिस्पॉन्सिबल फॉर प्लानिंग, प्रमोशन, ऑर्गेनाइजेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन ऑफ प्रोग्राम सच एज खादी विलेज इंडस्ट्री. इसके क्या उपयोग हैं, अचीवमेंट्स क्या हैं? इन लास्ट 9 ईयर्स KVIC हैज़ बीन कंट्रीब्यूटेड टू आत्मनिर्भर भारत बाई प्रमोटिंग खादी
achieving a record turnover of rupees 1.34 lakh crores, it has uplifted 13.5 crore people of poverty. इसने 13.5 लाख लोगों को गरीबी से निकाला है, ग्रामीण रोजगार को बढ़ाया है, और 5 साल के नीति आयोग के आंकड़े को अगर हम उठा कर देखें तो इसने नीति आयोग के सतत विकास लक्ष्यों में भी काफ़ी योगदान दिया है, जिसमें कि गरीबी को हटाना, ग्रामीण रोजगार को बढ़ावा देना और साथ ही साथ मेल न्यूट्रिशन जैसी समस्याओं को भी हटाना. सो इट हैज़ वर्क फॉर द एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, रूरल डेवलपमेंट, ग्रामीण विकास, गरीबी हटाओ, यूटिलाइजेशन ऑफ लोकल रिसोर्सेज एंड एक्सपोर्ट पोटेंशियल, इन सबको बढ़ावा देने के लिए इसने अभियान चलाया. और क्या इनिशिएटिव हैं? दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना GKY, जिसमें कि ग्रामीण बच्चों को कौशल प्रशिक्षण दिया जा रहा है, कौशल ट्रेनिंग के लिए स्किल डेवलपमेंट सेंटर्स खोले गए हैं, और नेशनल स्किल क्वालिटी फ्रेमवर्क के द्वारा एक मिशन मॉड्यूल में ग्रामीण बच्चों की शिक्षा के लिए, उनके समग्र विकास के लिए मिशन बनाया गया है. नाउ व्हाट इज ग्रामोद्योग विकास योजना? ग्रामोद्योग विकास योजना एक ऐसी योजना है जिसके अंतर्गत खादी ग्रामोद्योग विकास केंद्र बनाए जा रहे हैं अंडर डिफरेंट विलेजेस. इसमें रिसर्च और डेवलपमेंट की भी प्राथमिकता शामिल की गई है, टू कैरी प्रोडक्ट, टू डेवलप कैपेसिटी, ट्रेनिंग, नेशनल स्किल क्वालिटी एंड कौशल विकास के भी प्रशिक्षण दिए जा रहे हैं. इसमें मार्केटिंग और पब्लिसिटी भी बढ़ाई जा रही है, और साथ ही साथ टारगेटेड बेनिफिशरीज जैसे कि कलाकार, आर्टिजन्स, बुनकर, है ना, हथकरघा उद्योग एंड सेल्फ हेल्प ग्रुप को भी बढ़ावा दिया जा रहा है. तो इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है दोस्तों? एनी पर्सन ट्रेडिशनल आर्टिजन्स, नॉलेज ऑफ स्किल, एक्सपीरियंस इन आर्ट एंड क्राफ्ट, जो भी ऐसे व्यक्ति हैं वो इसमें शामिल हो सकते हैं. अब हम देखेंगे गृहा नॉर्म. गृहा नॉर्म क्या है और गृहा रेटिंग क्या है? ग्रीन रेटिंग फॉर इंटीग्रेटेड हैबिटेट असेसमेंट, ये क्या है? हरी रेटिंग है इंटीग्रेटेड हैबिटेट असेसमेंट के लिए. इट इज़ अ संस्कृत वर्ड मीनिंग ए बोर्ड. गृह यानी कि आवास, ये संस्कृत का शब्द है जिसका मतलब है कि जो भी रहने की जगह है वहाँ आप कैसे निवास कर सकते हैं. सो देयर इज इवेल्युएशन ऑफ एनवायरमेंटल परफॉर्मेंसेस ऑफ ए बिल्डिंग holistically over the entire life cycle, thereby providing a definitive standard what constitute a green building. तो एक हरी बिल्डिंग का निर्माण के लिए पर्यावरण को संरक्षित रखते हुए, हरे ऊर्जा क्षेत्रों को बढ़ावा देते हुए, किस प्रकार से आप इन चीज़ों को शामिल करते हैं ताकि हरे मकान का निर्माण हो सके, दैट इज़ कॉल्ड एज ग्रीन बिल्डिंग. सो टेरी ने कुछ गाइडलाइंस आधारित की हैं द एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया अंडर मिनिस्ट्री ऑफ न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी हैज प्रोवाइडेड टूल. तो इसमें क्या क्राइटेरिया हैं? देयर आर 34 क्राइटेरिया आउट ऑफ 100, जिसमें कि 50 से 60 पॉइंट जो कि कैटेगराइज होंगे 1 स्टार रेटिंग. टेरी ने क्या गाइडलाइन दिए हैं? स्टार रेटिंग्स फॉर बिल्डिंग्स, मकानों के लिए स्टार रेटिंग डाले गए हैं, जिसमें कि 34 क्राइटेरिया हैं. 50 से 60 पॉइंट को 1 स्टार रेटिंग दिया गया, 61 से 70 2 स्टार रेटिंग, 71 से 80 3 स्टार रेटिंग, 81 से 90 तक 4 स्टार की रेटिंग, 91 से 100 तक 5 स्टार की रेटिंग, यानी 5 स्टार रेटिंग भी बिल्डिंग्स को मिल रही हैं. आप समझ रहे हैं, इस प्रकार की जो रेटिंग होगी, वैसे आवास जो सिटीज़ में बन रहे हैं दैट आर मोस्ट ग्रीन फील्ड, ग्रीन फ्रेंडली. आप देखते हैं ग्रीन फील्ड, ब्राउन फील्ड इन्वेस्टमेंट हो रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से देखने को मिलेंगी. और व्हाट इज टेरी? टेरी क्या है और वो ये से कैसे लागू करती है? द एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, द एनर्जी रिसोर्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया,
has been shaped by its specialized field of energy, environment and sustainable development. ये 1974 में बनाई गई थी इंदिरा गांधी सरकार के द्वारा, टू लुक एट द वर्किंग ऑफ इन्वायरमेंटल एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट मेजर्स. पीएम दक्ष योजना, अब ये क्यों योजना एक न्यूज़ में आ रही है, क्या है पीएम दक्ष योजना, इसी थोड़ा सा हम पढ़ते हैं समझते हैं. प्रधानमंत्री दक्षता और कौशल संपन्न हितग्राही योजना इज सेंट्रल सेक्टर स्कीम दैट वॉज लॉन्च ड्यूरिंग 2020 एंड 2021. 2020 और 21 के अंतर्गत एक प्रधानमंत्री दक्षता और कौशलता संपन्न हितग्राही योजना लॉन्च की गई दैट इन्हेंस कॉम्पिटेंसी लेवल ऑफ द टारगेट ग्रुप्स एंड टू मेक द एम्प्लॉयबल बोथ इन द सेल्फ एम्प्लॉयमेंट एंड वेज एम्प्लॉयमेंट इन द सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट. सामाजिक और आर्थिक विकास में ये मदद करती है. और दक्ष योजना के अंतर्गत बैकवर्ड सेक्शन, शेड्यूल कास्ट के लोग, अदर बैकवर्ड सेक्शन, इकोनॉमिकली पिछड़े हुए लोग एंड द सैनिटरी सैनिटेशन वर्कर्स जो सफाई कर्मचारी हैं, इंक्लूडिंग वेस्ट पिकर्स जो कचड़े को उठाते हैं, ऐसे सारे लोगों को सम्मिलित किया गया है जिसमें कि टारगेट ग्रुप क्या हैं, मुख्य रूप से आर्टिजन्स हैं जो बुनकर हैं, हैं कारपेंटर्स हो गए, ऐसे लोग जो कि आर्टिजन का काम करते हैं एंड दैट हेल्प टू रेवेन्यू जनरेशन कैपेसिटी विद देयर प्रैक्टिसिंग वोकेशंस. तो इसे सेंट्रल सेक्टर स्कीम रखा गया है, यानी कि इसकी 90% फंडिंग सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, याद रखेंगे. नाउ इट यूजेज द आर्टिजन्स दैट यूज देयर मटेरियल्स फॉर देयर वेकेशंस. दूसरा, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए सेम्पल इम्प्रूवमेंट, फाइनेंशियल इंटीग्रेशन एंड डोमेस्टिक कैपेसिटीज को बढ़ाना. यूथ दैट लॉन्ग टर्म ट्रेनिंग एंड स्पेशलाइजेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट वोकेशंस शैड बी प्रोवाइडेड इन द स्टैंडर्ड ऑफ जॉब मार्केटिंग. द एज क्राइटेरिया ऑफ दिस स्कीम बिटवीन 18 to 45 ईयर्स हैं. दक्ष योजना के लिए आयु सीमा क्या होनी चाहिए? दक्ष योजना एड्स 18 to 45 years of age people and the income criteria is no income limit for scheduled caste, safai karmchari including waste pickers and D&T. OBC and EBC ko bhi isme add kiya gaya hai and annual income jiski 1 lakh rupay se kam ho salana aaye to use bhi shamil kiya gaya hai. Other backward caste jiski salana aaye 3 lakh rupay se kam hai to wo bhi दक्ष योजना के अंतर्गत शामिल हैं. नोडल मिनिस्ट्री क्या है? सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट. नागर होल टाइगर रिजर्व, अब बाघ यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं. कौन सा टाइगर रिजर्व? नागर होल टाइगर रिजर्व जो कि न्यूज़ में चल रहा है अभी. सो नागर होल टाइगर रिजर्व वाई इन वॉज इन न्यूज़. कन्नड़ा कोडुगु मैसूर कन्नड़ा में ये स्थित है. That means there is snake stream in the Kannada which meander the habitat before joining the river Kabini. Boundary क्या है इसकी? Bandipur Tiger Reserve, Wayanad Wildlife Sanctuary of Kerala and its habitat for Nilgiri Biosphere Reserve. So Nagar Hole Tiger Reserve क्या कर रहा है आपको? Nagar Hole Tiger Reserve क्यों न्यूज़ में रहा? Because it is the origin of reserve as a protected area dated back of region of Odiar dynasty. Odiar वंश के लोगों के लिए यह एक मानक साबित रहा. और साथ ही साथ Odiar वंश के राजा हुआ करते थे, जब आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो उनकी कई सारी युद्ध हुई हैं ब्रिटिशर्स के साथ या और लोगों के साथ. तो नागर होल वॉज एन एक्सटेंसिव हंटिंग रिजर्व इन द किंग्स एंड इट वॉज सेट अप इन 1955 एज द वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बाई कुर्ग स्टेट. मैसूर के जो कुर्ग राजा थे उनके द्वारा 1955 में एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के रूप में स्थापित की गई एंड इट वॉज अपग्रेडेड टू अ नेशनल पार्क इन 1988 एंड वॉज ब्रॉट अंडर द फोल्ड बाय प्रोजेक्ट टाइगर बाय डिक्लेयरिंग टाइगर रिजर्व इन 1999. वेजिटेशन क्या है? नागर होल एज प्राइमरली डेसिड्यूस. वहाँ के वन कैसे हैं? कठोर वन हैं, डेसिड्यूअस हैं.
यानी सूखे डेसिड्यूस वन, एंड पश्चिम की तरफ जाते समय आपको बारिश देखने को मिलती है, जिसमें कि वेजिटेशन, ट्रॉपिकल मॉइस्ट एंड सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। अब बाघ की स्थिति क्या है? बाघ हमारा राष्ट्रीय जीव है, राष्ट्रीय पशु इंडिया का, भारत का राष्ट्रीय पशु, भारत का नेशनल एनिमल क्या है? नेशनल एनिमल। और इससे हर साल यूपीएससी, बीपीएससी या स्टेट पीसीएस में क्वेश्चन आते ही आते हैं। ठीक है, तो कंटेक्स्ट क्या है कि इंडिया ऑफिशियली मार्च कर रहा है 50 साल टाइगर प्रोजेक्ट के 9 अप्रैल 2023 में। बाघ कैसा जानवर है? इंडेंजर्ड जानवर है, जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन कानून 1972 का कानून के अंतर्गत पहले शेड्यूल में रखा गया है। एंड वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट साइट अपेंडिक्स वन, टाइगर आर द लार्जेस्ट कैट्स स्पेसीज इन बोथ फ्लैगशिप एंड अम्ब्रेला स्पेसीज। द फॉरेस्ट एंड इंटर्स विद द हडलू डोमिनेटेड बाई ग्रासेज एंड सेजेस, रोज वुड, टीक, सैंडलवुड, सिल्वर ओक आर मेन ट्रीज। तो ऐसे जगहों पे ये बाघ पाए जाते हैं। अब ये जो वन है, इसमें बहुत सारी चीज़ें मिलने देखने को मिल रही हैं। फॉरेस्ट रिजर्व में बाघ, लियोपार्ड, जंगली कुत्ते, स्लॉथ बियर, हाथी, गौर, सांबर, चीतल, फोर हॉर्न एंटीलोप, ये सारे पाए जाते हैं। सो टाइगर सेंसस स्टार्टेड इन 2019। इंडिया हैज़ 2,967 टाइगर्स, विच 526 आर इन मध्य प्रदेश। ट्रेडिशनली 8 सब स्पेसीज ऑफ टाइगर्स हैव बीन ऑर्गेनाइज्ड। 8 स्पेसीज हैं, कैस्पियन टाइगर, जावन टाइगर, बाली टाइगर, सुंदरबन, रॉयल बंगाल टाइगर। ठीक है, बंगाली टाइगर, अमूल टाइगर, अमूर फाल्कन लीवर के नाम से पाए जा रहे हैं। तो प्रोजेक्ट टाइगर क्या है और क्यों इसे लॉन्च किया गया? प्रोजेक्ट टाइगर वॉज लॉन्च्ड इन अप्रैल 1973, 1973 के अप्रैल में प्रोजेक्ट टाइगर वॉज लॉन्च्ड एंड इट वॉज यूज टू प्रमोट द कंजर्वेशन ऑफ बाघों के संरक्षण के लिए। इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया। इट बिकम फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड इन द वर्ल्ड वाइल द फील्ड इंप्लीमेंटेशन ऑफ द प्रोजेक्ट प्रोटेक्शन एंड मैनेजमेंट ऑफ डेजिग्नेटेड रिजर्व इज डन बाय द प्रोजेक्ट स्टेट्स, हु ऑल्सो प्रोवाइड मैचिंग ग्रांट टू द रिकरिंग आइटम्स ऑफ एक्सपेंडिचर, डिप्लॉय फील्ड ऑफ स्टाफ, ऑफिशियर्स गिव देयर सैलरीज। प्रोजेक्ट टाइगर डायरेक्टरेट ऑफ मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट चेंज MoEFCC के द्वारा इसे जोड़ा गया। एंड मैंडेट टास्क ऑफ प्रोवाइडिंग टेक्निकल गाइडेंस एंड फंडिंग सपोर्ट। सो ऐसे करके ये प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च किया गया है ताकि बाघों का संरक्षण किया जा सके। अब अन्य न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। थोरोसस इंडिकस क्यों न्यूज़ में है? व्हाट इज थोरोकस इंडिकस, व्हाई इट इज इन न्यूज़? थोरोसस इंडिकस इज द फैमिली ऑफ डायक्लोसॉरिडाई फ्रॉम द सुपर फैमिली ऑफ डिप्लोकॉर्डियाई एंड दिस फॉसिल्स आर फर्स्ट। ये क्या है? ये फॉसिल्स है। फॉसिल्स मतलब जीवाश्म, मर गए हैं जो जीव, जो जीवों का क्षयन हो चुका है, मर चुके हैं, उनके बचे हुए सड़े गले अवशेषों को जीवाश्म कहते हैं। सो इट इज़ 167 मिलियन ओल्ड फर्स्ट डायनासोर सोरोपॉड हैज बीन फाउंड। सो ये डायनासोर के थोरोकस इंडिकस का जीवाश्म है। क्या है ये? डायनासोर थोरोकस इंडिकस का जीवाश्म है, विथ थारो ड्राइविंग दैट डेजर्ट सारोस विथ ग्रीक सोरोस और लिजार्ड इंडिकेटेड फ्रॉम इंडियन ओरिजिन, स्मॉलर हैड शॉर्टर लेग्स। सोरोपोड्स कब देखा गया? जब जुरासिक पीरियड चल रहा था। आपने जुरासिक पार्क मूवी देखी होगी। सो अबाउट 200 मिलियंस ईयर्स एगो ये चीज देखने को मिली, जिसमें कि बाद में 65 मिलियन साल के बाद ये डायनासोर्स देखने को मिले। नॉर्थ एंड साउथ अमेरिका, अफ्रीका एंड चाइना में भी
वैज्ञानिकों ने इनको देखा है। नाउ अब देखते हैं कि मेसोजोइक ईरा क्या होती है। द ईरा इन द जियोलॉजिकल गैलेक्सी एमिंग फ्रॉम 180 मिलियन ईयर्स एगो, यानी 180 मिलियन साल से लेके 251 मिलियन ईयर्स तक रहती है मेसोजोइक ईरा। एंड इट इज़ ऑफन रिफर्ड टू एज ऑफ डायनासोर्स बिकॉज इट वॉज ड्यूरिंग द ईरा दैट डायनासोर्स बिकेम द डोमिनेंट टेरेस्ट्रियल वर्टीब्रेट। अब सेंट्रल सेक्टर स्कीम क्या है दोस्तों? सेंट्रल सेक्टर स्कीम केंद्र सरकार के द्वारा बनाई गई स्कीम्स हैं, जो कि स्कीम्स क्यों बनती हैं? डायरेक्टरी प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी के वेलफेयर प्रिंसिपल्स को फुलफिल करने के लिए। सो द स्कीम्स एंड प्रोग्राम्स दैट आर फुल्ली इम्प्लीमेंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ अ कंट्री टिपिकली विदाउट एनी फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन फ्रॉम स्टेट गवर्नमेंट और अदर ऑब्जेक्टिव। दीज स्कीम्स आर ऑफन एम्ड एट एड्रेसिंग नेशनल लेवल प्रायोरिटीज गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव। राष्ट्रीय स्तर की प्रायोरिटीज को ये चेक करती हैं, गोल्स को ये चेक करती हैं, प्रायोरिटीज को ये देखती हैं कि क्या चीज़ें पहले होनी चाहिए, कौन सी योजनाएं, जैसे कि स्वच्छ भारत अभियान, टॉयलेट मेकिंग या सौभाग्य स्कीम, सहज बिजली हर घर योजना, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये सारी योजनाएं केंद्र सरकार के द्वारा सेंट्रल सेक्टर स्कीम में रखी गई। ठीक है, आशा करता हूँ आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जो इससे इमर्ज होते हैं। एक्सप्लेन आर्टिकल 1 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। एक्सप्लेन ग्रीन हाइड्रोजन मिशन। एक्सप्लेन द वर्किंग ऑफ गृहा रेटिंग्स। एक्सप्लेन द प्रोसेस ऑफ टाइगर कंजर्वेशन इन इंडिया। एक्सप्लेन जुरासिक पीरियड ऑफ डायनासोर्स। इसे आप राइट करें एंड सेंड इट टू मी t.me/gsrevolt पे इसे आप भेजेंगे। थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे। जय हिंद जय भारत। आप अच्छे से पढ़िए, लगातार मेहनत करिए और सफलता को प्राप्त करिए। ओके?